टोयोटा करोला अल्टस है 1.6। इसमें इशू आ रहा है पिक का और एवरेज का। तो जो फॉल्ट हमें डायग्नोस किया बगैर सब उसे ठीक था। इसका जो कैटालिटिक कन्वर्टर है वो बिल्कुल चोक है। मैं आपको चेक कराता हूँ। इसके बिल्कुल कैटालिटिक कन्वर्टर इसका चोक है, बिल्कुल बंद है, जिस वजह से एवरेज और पिक काफ़ी कम है। अभी हम इसको साफ़ करेंगे। साफ़ करने के पहले आपने इसके अंदर पानी डालना है, ठीक है, अच्छी मकदार में, और उस साइड से आपने इसको बंद कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे जेल डालना है इसके अंदर, ठीक है, और उसको 10 से 15 मिनट आपने छोड़ देना है इस तरीके से। तो जब ये साफ़ होगा आपको मैं दिखाता हूँ, जो इससे गंद निकलेगा और इसकी जो एवरेज है बिल्कुल इंशाल्लाह सेट होगी, और पिक भी। और ये इससे गंद निकल रहा है सारा कैट के अंदर से। अब इसके बाद जो गाड़ी की पिक है और एवरेज इंशाल्लाह सेट हो जाएगी। अगर आपकी गाड़ी में भी मसला आ रहा है एवरेज का, पिक का, तो एक दफ़ा कैटालिटिक कन्वर्टर खोल के चेक कर लें। अगर ये बंद है इसको साफ़ करें ताकि एवरेज बिल्कुल ठीक हो। अभी इसमें हम अच्छी मकदार में, ज़्यादा मकदार में पानी डालेंगे जब तक साफ़ पानी निकलना शुरू ना हो जाए। और कैटालिटिक कन्वर्टर साफ़ करने के 2 तरीके हैं, आप खोल के भी साफ़ कर सकते हैं और गाड़ी के अंदर भी साफ़ कर सकते हैं। कैटालिटिक कन्वर्टर साफ़ हो चुका है इस टाइम, और अभी इसमें हम पानी डाल रहे हैं। पानी आपने तब तक डालना जब तक वहाँ से साफ़ पानी निकलना स्टार्ट ना हो जाए। और उसको जो दोबारा क्लीन करने की लिमिट है 40,000 किलोमीटर है। अगर आपने गंदा पेट्रोल ज़्यादा यूज़ किया है तो आप 25 से 30 हज़ार के बाद भी इसको साफ़ कर सकते हैं, लेकिन जो कंपनी लिमिट है वो 40,000 किलोमीटर है इसकी सफाई की। ये मैंने इसलिए बताया आपको कि अगर आप 25 से 30 हज़ार के बाद भी साफ़ कर सकते हैं। कि आपको गंदा पेट्रोल ज़्यादा मिलता है मार्केट में, ज़ाहिर बात है मिल जाता है, कि जो आखिरी हिस्से का जो पेट्रोल होता है वो अक्सर पानी और पेट्रोल मिक्स होता है बास पंपों में, ये मिल जाती रहा है। तो वो उसकी वजह से अक्सर क्या होता है कि आपकी कैटालिटिक मोटर दोबारा गंदा हो जाता है। तो फिर आपको 20, 25 से 30 हज़ार के बाद साफ़ कर सकते हैं। हाँ, अगर आप गाड़ी के अंदर भी इसको साफ़ कर रहे हैं तो उसको भी आप 30 से 35 हज़ार के बाद साफ़ करेंगे। क्योंकि गाड़ी के अंदर जो नॉर्मली ऊपर से साफ़ होता है उस तरीके से नहीं होता। हाँ, अगर आप मशीन के ज़रिए कर रहे हैं और प्रॉपर वो साफ़ हो रहा है तो उसको आप 35-40 हज़ार किलोमीटर के बाद साफ़ कर सकते हैं। अभी हमने इसको खोल के साफ़ किया है, जो सही तरीका है इसका लीगल। और साफ़ करने के बाद इसको हम बिल्कुल क्लीन किया, जो पानी है वो सारा निकाला इससे, ताकि जितना गंद है कचरा सारा इसका बाहर आ जाए और दोबारा इंशाल्लाह जो गाड़ी की पिक है और एवरेज बिल्कुल ठीक होगी। इफ़ यू आर वाचिंग फ्रॉम आउटसाइड पाकिस्तान, लेट मी नो इन द कमेंट। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।